एक दोगी भाई बहन एक फूटे और पुराने घर में रहते थे। बरसात के दिनों में उनका घर बहुत कमजोर हो गया था। एक रात तेज बारिश हुई और अचानक घर का एक हिस्सा गिर गया। मलबे के नीचे दोगी की बहन दब गई और उसे गंभीर चोट लग गई। दोगी बहुत डर गया, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। दोगी अपनी बहन को पास के अस्पताल ले गया, पर इलाज के लिए पैसे नहीं थे। बहन की हालत देखकर दोगी ने रेलवे स्टेशन पर सफाई की नौकरी कर ली। वो सुबह से रात तक मेहनत करता, ट्रेन के डिब्बे और प्लेटफॉर्म साफ करता। लोग उसे भगाते भी थे, लेकिन वो चुपचाप काम करता रहा। धीरे धीरे दोगी ने पैसे जमा किए और अपनी बहन का इलाज करवाया। कुछ दिनों बाद बहन ठीक होने लगी। दोनों भाई बहन ने एक दूसरे को गले लगाया। दोगी की मेहनत और प्यार ने उसकी बहन की जान बचा ली।